बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर आबिद शाहीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हेल्थ एंड फिटनेस। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। आज का हमारा छोटा सा टॉपिक है मक्खन। वो मक्खन नहीं जो आप लोगों को लगाते हैं, खाने वाले मक्खन की बात हो रही है। तो मक्खन के फायदे और नुकसान क्या है? तो मक्खन का फायदा ये है कि ये तवानाई फराहम करता है, विटामिन का जरिया है। इसमें तकरीबन तमाम किस्म के विटामिन पाए जाते हैं और ये जिल्द को बहुत नरम और मुलायम रखता है, आपके मैदे की अंदरूनी झिल्लियों को नरम रखता है और आपको कब्ज नहीं होने देता। तो ये इसके फायदे हुए। अगर इसका ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो फिर ये मोटापा कर देगा और मोटापे के साथ दिल की बीमारियों का सबब बनता है। मक्खन को मुतवाज़िन मिकदार में इस्तेमाल करें और सेहतमंद रहें। अल्लाह हाफिज़।